ऐ मेरे परवरदिगार, तू जानता है कि मैं तेरी कायनात का सबसे हकीर जर्रा हूं, लेकिन मेरी कमजरफी की दास्तानें आसमान से भी बुलंद है। मेरी हकीकत और मेरे दिल में छुपे हर चोर से बस तू ही वाकिफ है। मेरे गुनाहों की फहरिस्त कितनी भी तवील सही, तेरी बेकरार रहमत से कम है। मेरे मौला, तेरा ही आसरा है। मेरी हर सांस के मालिक, मेरे हर काम में अपना करम फरमा।